हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर परवेज़ है। आप देख रहे हैं डॉक्टर मेडटेक। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें। फ्रेंड्स, आज के ज़माने में घुटनों के दर्द से बुज़ुर्ग तो परेशान ही हैं, मगर कम उम्र के लोग भी परेशान हैं। वजह उसकी अपनी लाइफ स्टाइल है, क्योंकि हमने अपनी लाइफ स्टाइल को बिल्कुल चेंज कर रखा है, जिसकी वजह से हमारे बॉडी के फैट धीरे धीरे बढ़ जाते हैं और हमारे पूरा बॉडी का वेट हमारे जॉइंट्स पर, हमारे घुटनों पर जो है पूरा पड़ता है। या हमारे उठने बैठने का तरीक़ा, घंटों घंटों हम लैपटॉप पर बैठ करके अलग अलग जो है उससे एंगल से बैठ के काम करते हैं, जिससे हमारे बॉडी का पोस्चर बिल्कुल जो है डिस्टर्ब हो जाता है, जिसकी वजह से हमारे जॉइंट्स में पेन होने लगता है, हमारी बॉडी में पेन होने लगता है और हमारे बॉडी के वेट से जो हमारे घुटने हैं वो खिंचने लगते हैं, या उनमें ग्रीस कम हो जाता है, उनमें सूजन आ जाती है, या फिर हमको जो है बढ़ती उम्र में गठिया बाई, जिसको जो है आर्थराइटिस कहते हैं, हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको इसके बारे में बताएंगे, साथ में ये भी बताएंगे कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अक्सर देखा गया है कि हमारे बुज़ुर्गों के घुटनों में सूजन आना, उसमें कट कट की आवाज़ होना, सीढ़ियों को चलने में तकलीफ़ होना, हड्डियों का आपस में घिसना, उसमें जो है जलन होना, ये सब आम बातें हो गई। नौजवानों में कंप्यूटर पे घंटों घंटों बैठ के काम करने की वजह से हर बॉडी के जॉइंट्स में पेन होना, ये तो सबसे पहले हम करते क्या है कि हम अपने जो करीबी डॉक्टर्स होते हैं या हमारे जो फैमिली डॉक्टर्स होते हैं, हम उनके पास जाते हैं, या हम किसी मेडिकल स्टोर पे जाते हैं और सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम पेन किलर ले लेते हैं। कभी कभार पेन किलर लेना कोई मुश्किल काम नहीं है, ले लिया कोई बात नहीं है, मगर धीरे धीरे हमारी आदत सी बन जाती है। पहले हम एक बार लेते हैं, फिर हम 2 बार लेते हैं, फिर हम दिन भर में 3-3 बार लेने लगते हैं, क्योंकि जो आप दर्द की दवा लेते हैं वो एलोपैथिक मेडिसिन है, जैसे डाइक्लोफिनैक, एसिक्लोफिनैक, नेमोस्लाइड, ब्रूफेन, इस तरह की जितनी भी आप एलोपैथिक मेडिसिन लेते हैं, इनके बहुत ही भयंकर और साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। ये आपके किडनी को डैमेज करते हैं, आपके लीवर को डैमेज कर देते हैं, और बाद में पता ये चलता है कि घुटने का दर्द के चक्कर में जो है हम दूसरी चीज़ गंवा बैठे, या कभी कभी आपके जो है परफोरेशन हो जाता है, यानी आंतों में छेद हो जाता है इन दवाओं को लेने की वजह से। तो फ्रेंड्स, इन दवाओं को बिना किसी डॉक्टर के सलाह के लेना नहीं चाहिए, और कभी भी 1-2 दिन से ज़्यादा लेना नहीं चाहिए। इसको कभी अपनी एक आदत नहीं बनानी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको एक ऐसा आयुर्वेदिक लगाने का और खाने का नुस्खा बताएंगे, जिसको अगर आप करते हैं तो इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह ये आजमाया हुआ नुस्खा है और आज का नहीं, बहुत पुराना है। अगर आप इसको जो है करते हैं तो आपके घुटने का दर्द, उसका ग्रीसपन, उसमें इन्फेक्शन, उसका इन्फ्लामेशन, सारी चीज़ों में आपको आराम मिलेगा। आपके घुटने फिर से जो है उसी तरीके से भागने और दौड़ने लगेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले खाने वाला नुस्खा हम आपको बता देते हैं। आपने सुना होगा नाम स्याह गोंद। स्याह माने काला, काला गोंद। सबसे पहले हम जो है काले गोंद या स्याह गोंद के बारे में जान लेते हैं। फ्रेंड्स, इसकी तासीर गर्म है, तो ये हमको जो है ठंड से बचाता है। दूसरा, इसके अंदर बॉडी के मसल्स और बॉडी के जॉइंट्स की सूजन को दूर करने की क्षमता होती है। ये बॉडी के थकान को दूर करता है, बॉडी की कमज़ोरी को दूर करता है। ये जिन औरतों की डिलीवरी हुई है, आफ्टर डिलीवरी उनके बॉडी के सूजन को दूर करता है, उनके बॉडी के दर्द को कम करता है, उनके जॉइंट्स पेन को कम करता है, उनके जिस्म की जो कमज़ोरी आ जाती है उसको दूर करके उनको ताकत देता है। फ्रेंड्स, ये हमारे मसल्स को नॉर्मलाइज करता है, उनको जो ताकत देता है। साथ में जो हमें तंत्रिका
दर्द होता है, यानी कि न्यूरोपैथी जो पेन होता है उसमें भी बहुत राहत देता है। जॉइंट्स की सूजन को कम करता है और उनमें ग्रीस पैदा करता है। मगर मुश्किल ये है कि ये जल्दी असली मिलता नहीं, तो आपको असली स्याह गोंद लेना है। कोई बहुत ही मातबर और भरोसे वाली दुकान हो, या ऑनलाइन भी आप मंगा सकते हैं। ऑनलाइन पर अमेज़ॉन पर या फ्लिपकार्ट पर आप देखें, जो आपको जेन्युइन और ओरिजिनल लगे वो मंगा लें। नहीं किसी भी ऐसे पंसारी की दुकान पर या ऐसे आयुर्वेदिक दवाएं बेचने वाले, जड़ी बूटी बेचने वाले के जो बहुत ही भरोसेमंद वाला हो, वहाँ से आप स्याह गोंद या काला गोंद ले लें 100 ग्राम, और उसको जो है अच्छी तरह खरल में या साफ पत्थर पे बारीक पीस लें। अब आपको करना क्या है कि स्याह गोंद को चुटकी भर ले करके उसको आपको खा करके और दूध पी लेना है। बस इतना ही काम करना है। 2 चुटकी सुबह और 2 चुटकी शाम। चाहे आप शहद से भी मिला करके ले सकते हैं, मगर अगर आप डायबिटिक हैं तो शहद में न मिला करके लें। दूध में जो है 2 चुटकी मुंह में डालें और दूध पी लें ऊपर से। इससे आपको जो है स्याह गोंद का जो है असर होगा, प्लस साथ में दूध की बलाई हटा देंगे आप, और बलाई हटा करके 2 चुटकी सुबह और 2 चुटकी शाम। मगर स्याह गोंद का असर आने में कम से कम 1 हफ्ता लगता है। 1 हफ्ते के बाद ही इसका असर आपको मालूम पता चलेगा। दूसरा नुस्खा जो है हमारा लगाने का है। तो लगाने में हमें 2 चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो हमें ज़रूरत पड़ेगी आंबा हल्दी। जैसे घर में खाना पकाने वाली एक हल्दी होती है, एक इसी तरीके से आंबा हल्दी और आती है, जिसको कच्ची हल्दी कहते हैं या आंबा हल्दी कहते हैं। ये आपको पंसारी की दुकान में मिल जाएगी। और दूसरी चीज़ हमको चाहिए अलसी का तेल। जी हाँ, अलसी का तेल। ये दोनों चीज़ जो है हमको चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं आंबा हल्दी की। तो आंबा हल्दी की ख़ासियत ये है कि ये बॉडी में सूजन को दूर करती है, जोड़ों के सूजन को दूर करती है, मसल्स को रिलैक्स पहुंचाती है। इसमें करक्यूमिन पाया जाता है जो बॉडी के जोड़ों की सूजन को कम करता है, उनके इन्फ्लामेशन को कम करता है, उसमें ताकत पहुंचाता है, उसमें गर्माहट पहुंचाता है। ये दर्द में राहत देता है। ये एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटी इन्फ्लामेटरी होता है। अब हम अलसी के तेल की बात कर लेते हैं। अलसी के तेल में ओमेगा 3 फैटी एसिड बहुत पाया जाता है, जिसकी वजह से इसके अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी यानी कि सूजन को कम करने के लिए और इन्फ्लामेशन को कम करने की बहुत ताकत होती है। ये हड्डियों की सूजन को कम करता है, मसल्स को ताकत देता है, मसल्स को जो है लचीला बनाता है। जोड़ों गठिया बाई ख़ास तौर से जो है ऑस्टियो आर्थराइटिस में बहुत इसका अच्छा इस्तेमाल है। इसकी मालिश से आपकी टूटी हुई हड्डियां जुड़ जाती हैं। ये दर्द को खींचता है, ये दर्द को ख़त्म करता है। इसके में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाए जाते हैं। इसमें ओमेगा 3 फैटी एसिड्स पाया जाता है। तो फ्रेंड्स, इन दोनों चीज़ को, आंबा हल्दी को हम कूट के पीस लें 100 ग्राम, और उसमें 1 कप यानी कि 100 ग्राम अलसी का तेल आपस में मिला करके हल्का सा धीमी आंच पे कुछ देर के लिए जलने ना पाए उसको पका करके रख लें। रखने के बाद उसे ठंडा होने दें। ठंडा हो जाए जब वो, तब फिर उसको इतना भी ठंडा ना हो जाए कि जम जाए, मतलब नीम गर्म रहे। और जहाँ पर भी आपको घुटनों में तकलीफ़ है या जॉइंट्स में तकलीफ़ है, उसको आहिस्ता से उस पर लगा दें। लगाने के बाद कोई कपड़ा उस पर लपेट दें कि उस ठंडी हवा ना लगे, बाहरी हवा ना लगे। 4-5 घंटे उसे लगा रहने दें। उसके बाद उसको गुनगुने पानी से धो डालें। आपको ये काम 10 दिन, 15 दिन, 1 महीना करना है।
आप देखेंगे वो घुटने जिनमें बहुत सूजन रहा करती थी, वो घुटने जिससे कट कट की आवाज़ आती थी, वो घुटने जिनमें जो है चलने में तकलीफ़ बहुत होती थी, सीढ़ी नहीं चढ़ पाते थे आप, एक कदम चलना आपके लिए मुश्किल था, ये सारी चीज़ें आपकी जो है इंशाअल्लाह धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको मैंने 2 नुस्खा बताया। एक तो आपको जो है स्याह गोंद का नुस्खा बताया है, जो कि आपको 2 चुटकी ले करके यानी कि 3 से 4 ग्राम सुबह और शाम मलाई हटा करके दूध से लेना है। दूसरा, आपको आंबा हल्दी और अलसी का एक पेस्ट बनाना है और उस पेस्ट को अपने जोड़ों पर, अपने ख़ास तौर से घुटनों के जोड़ों पर इसको लगा के 4-5 घंटे आपको कपड़ा लपेट लेना है। अगर आप करते हैं इसको तो इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह जैसा भी दर्द होगा, हाँ, क्योंकि ये आयुर्वेदिक और यूनानी नुस्खा है तो ये आपको जड़ से बीमारी ख़त्म करेगा। मगर आप चाहेंगे आज लगाएं कल तो ये कोई जादू नहीं होगा, ये आपकी जड़ से बीमारी को ख़त्म करेगा धीरे धीरे, मगर ये परमानेंट कर देगा। आपको ऐसा लगेगा कि हमारा बचपना लौट आया है, हमारे घुटने इस तरीके के हो गए। तो हमारा वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। फ्रेंड्स, अगर आपको फ़ायदा होता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।